एक ऐसा पुल जो लोहे से नहीं बल्कि जिंदा पेड़ों की जड़ों से बना है। मेघालय के घने जंगलों में खासी और जेंटिया जनजातियों ने सदियों पहले एक ऐसा चमत्कार रचा जिसे लिविंग रूट ब्रिजेस कहा जाता है। यह पुल लोहे पत्थर से नहीं बल्कि रबर के पेड़ की जीवित जड़ों से बने हैं। गांवों वाले जड़ों को बांस से गाइड करते हैं और सालों बाद ये जड़ें आपस में जुड़कर मजबूत पुल बना देती हैं। कुछ पुल इतने लंबे हैं कि 50 मीटर तक फैले हैं और कुछ 200 साल से भी ज्यादा पुराने हैं। सबसे अद्भुत नोंगरियट का डबल डेकर ब्रिज जो 2 मंजिला पुल है। यूनेस्को ने इन्हें विश्व धरोहर मानने की सिफारिश की है। सवाल ये है, क्या ये सिर्फ इंजीनियरिंग है या फिर प्रकृति और इंसान की साझेदारी का अलौकिक करिश्मा?